हमने ये गाड़ी का टेंशनर चेंज किया है क्योंकि टेंशनर में आवाज़ आ रही थी कार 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 कार। और आप गौर से देखो तो टेंशनर हलता है जब चलता है, जब चलता है नहीं जब वर्किंग कंडीशन में होता है तो हलता है। देखो हल रहा है, दिख रहा है कैमरे के अंदर, तो मुझे भी आँख से दिख रहा है कि वो हल रहा है। ठीक है, तो ये ऐसा काम कर रहा है। तो उसके साथ हमने प्लास्टिक आइडलर भी जो है वो चेंज किया है, जो ठीक टेंशनर के बाजू में है। और बाकी बेल्ट रिप्लेस करा है। ये सोनेट डीजल है, सेल्टस डीजल और कैरेंस डीजल, तीनों में एक ही है ये बेल्ट डिज़ाइन। और यही इंजन है 1.5 लीटर का डीजल इंजन। पेट्रोल में तो प्रॉब्लम आता ही नहीं है जल्दी, वो चलता ही नहीं है ज़्यादा, इसलिए डीजल बहुत चलता है करके उसका प्रॉब्लम आता है। तो आप भी ऐसा रिप्लेस कर सकते हैं। ये हमारा जुन्ना टेंशनर और ये जुन्ना आइडलर का पार्ट नंबर देख लो और टेंशनर का भी पार्ट नंबर देख लो। ठीक है।